नमस्कार मित्रों। आज आपसे एक बड़ी अच्छी बात शेयर करने जा रहा हूँ। आप लोगों ने ग्राफोलॉजी का नाम सुना होगा। ग्राफोलॉजी में क्या होता है कि आप कुछ लिखते हैं, उससे आपके हीलिंग होती है। मेरा अनुभव है, राजश्री नंदी सर से मैंने ग्राफोलॉजी की प्रैक्टिस करना शुरू किया, उनसे असिस्टेंस पा करके। और 1 महीने में जो बड़ा लाभ, कुछ उसमें टेक्निक रहती है, कुछ लिखना रहता है, तो आप लोग लिखें। उससे जो है आपके अंदर की जो सबकॉन्शियस माइंड में बहुत सारी प्रॉब्लम्स बैठी हुई हैं वो निकल जाती हैं। जैसे मेरे अपना अनुभव ये रहा कि मैं रात में बड़बड़ाता था, सोते समय बड़बड़ाता था और खर्राटे भी लेता था। तो लोगों ने मुझे बताया, बस मैंने कभी ध्यान ही नहीं दिया क्योंकि मुझे तो पता लगता नहीं था। अभी ऐसा हुआ कि सर जी ने मुझसे पूछा कि भाई आपको खर्राटे अभी भी आते हैं क्या? मैं पता नहीं। फिर मुझे बाई चांस मैंने फिर अपने वाइफ से पूछा कि भाई मुझे अभी खर्राटे आते हैं क्या, या मैं बड़बड़ाता हूँ? तो कहा नहीं, अब तो नोटिस नहीं करते हम, अब सब ठीक हो गया। तो ये ग्राफोलॉजी का चमत्कार है। मैं पूरा क्रेडिट इसको दूंगा और सर को भी दूंगा। तो उन्होंने मुझे इस तरह से गाइड किया कि मेरा ये प्रॉब्लम, जो कि मुझे प्रॉब्लम लगता ही नहीं था, मेरा प्रॉब्लम था भी, परंतु वो दूसरों के लिए प्रॉब्लम था, तो ठीक हो गया। और वो जादू, मतलब मुझे कुछ बहुत ज्यादा कुछ नहीं किया, मैं सवेरे 10 मिनट प्रैक्टिस करता था, वो हो जाता था, हो गया। तो मैं चाहूंगा कि आप लोग भी नंदी सर की हेल्प लें, ग्राफोलॉजी के बारे में जानें और इससे अपना जीवन को सरल और शक्तिशाली बनाएं। मैं महेश सेठ, रेकी ग्रैंड मास्टर, स्पिरिचुअल हीलर। और ये जानकारी इतनी सब होने के बाद भी ये चीज मेरे अंदर से नहीं निकली थी, ग्राफोलॉजी से निकल गई। तो देखें, आप लोगों को भी अगर फायदा होता है तो बहुत अच्छी बात है। बाय। नमस्कार।